का होई पानी। हेलो दोस्तों, हमारी कंबाइन काट रही है बौद्धरा ताल में। अपनी पुरानी हार्वेस्टर अवतार ग्रीनफील्ड 6500। जो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें भाई। एक तो लगा है ना, वो एक्स्ट्रा के लिए दिया रहा। हाँ, जैसे टूटा तो फिर पूरा सिस्टम वो खोलक करी ना, तो इन्हें तो एक्स्ट्रा दे दिया। जो हमारे चैनल पर हैं भाई नए, वो सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, क्यों नहीं बात मानते हमारी।